नमस्कार दोस्तों और स्वागत है आपका जेन इनोवेशंस में। दोस्तों पिछले वीडियो में हमने जो इस तरह का जो स्टीम वेपोराइजर आता है उसका पावर कंजम्पशन टेस्ट किया था और इसके साथ में इसका टेयर डाउन भी किया था और इसके अंदर क्या होता है और ये कैसे काम करता है इसके बारे में भी बताया था। वो वीडियो अगर आपने अभी तक नहीं देखा तो यहाँ पे जाके जो है कॉर्नर में देख लीजिए या फिर लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में। तो दोस्तों यहाँ पे मेरे पास में एक दूसरा वेपोराइजर है और जिस तरह से आप देख सकते हैं कि इसमें से जो आने वाली जो स्टीम है वो काफी स्लो हो चुकी है। तो आइए हम देखते हैं कि ये जो वेपोराइजर है इसको रिपेयर या फिर सर्विस किस तरह से किया जाता है। लेट्स बिगिन द वीडियो। तो दोस्तों सबसे पहले आपको ये करना है कि आपके जो स्टीम वेपोराइजर है इसको अनप्लग कर लेना है हमारे सेफ्टी के लिए। इस तरह से वी डोंट नीड दिस। आइए अभी हम आते हैं इस प्रोडक्ट की ओर। तो सबसे पहले हम इसको ओपन कर लेंगे नॉर्मली। और दोस्तों ये जो पानी है काफी ज्यादा गर्म हो सकता है तो इसको आप रिस्पेक्टिवली साइड में रख दीजिए, टच मत कीजिए इस पानी को। And for opening this thing, you will need simple little tools like screwdriver. Again, affiliate links for buying those things like this vaporizer or the screwdriver will be available in the video description, in the first comment or in the view product section right over here in the corner. और दोस्तों भाई खुल चुका है अपना मशीन और अंदर से जो कंस्ट्रक्शन है वो बहुत सिंपल है। इस तरह की ये पट्टियाँ होती हैं इसमें और ज़्यादातर जो इस मशीन में प्रॉब्लम आता है डेट इज़ ड्यू टू रस्टिंग। मतलब ये जो पट्टियाँ हैं ना इस पर या तो जंग लग जाता है, करोजन आ जाता है जिससे ये इलेक्ट्रिसिटी को अच्छी तरह से कंडक्ट नहीं कर पाता। तो आइए ये जो पट्टियाँ हैं इसको हमें साफ़ किस तरह से करना है इसके बारे में चर्चा करते हैं। तो दोस्तों ये जो मेटल स्ट्रिप्स हैं इसको साफ़ करने का सबसे अच्छा औजार है टूथपेस्ट। जी हाँ, जो आपका रेगुलर टूथपेस्ट होता है, मैं यहाँ पे कोलगेट यूज़ कर रहा हूँ, आप लोग कोई भी यूज़ कर लेना जो आपके पास में हो। थोड़ा थोड़ा टूथपेस्ट जो है लेना है, इन पट्टियों के ऊपर लगाना है और इसको अच्छी तरह से साफ़ कर लेना है। गाइज़ यहाँ पे कई लोग गलती ऐसे करते हैं कि इन पट्टियों को साफ़ करने के लिए कोई धारदार औजार जैसे कोई स्क्रू ड्राइवर ले लेते हैं, कोई ब्लेड ले लेते हैं या कोई तो सैंड पेपर से घिसने लग जाता है। उससे क्या होता है दोस्तों कि इस पट्टियों के ऊपर जो कोटिंग लगी रहती है ना वो कोटिंग भी घिस जाती है, फिर ये पट्टियाँ ख़राब हो जाएंगी। तो यहाँ पे आपको टूथपेस्ट लगाना है, या तो आप इसको हाथों से कर सकते हैं या फिर जो अपना टूथब्रश होता है, कोई पुराना टूथब्रश ले लेना आप और उससे इसको अच्छी तरह से आपको घस लेना है। इससे क्या होगा कि एक सॉफ्ट अब्रेजन का काम करता है। जो टूथपेस्ट होता है इसमें बहुत ही सॉफ्ट अब्रेसिव होती है, सेफ लेवल की अब्रेसिव होती है, जिससे ये जो जंग वंग है ये सब निकल जाता है और अपनी जो पट्टियां हैं वो चमकने लग जाती हैं। दोस्तों साफ़ सफाई करने के बाद में जो टोटल रिजल्ट है वो कुछ इस तरह से दिख रहा है। हालांकि ये 100% तो साफ़ नहीं हुआ और मैंने ज़्यादा ज़बरदस्ती भी नहीं की, बट फिर भी ये मशीन को फिक्स करने के लिए, इसको यूजेबल करने के लिए ठीक है, इट इज़ गुड इनफ। अगर मशीन काम करता है तो हम यहाँ पे जीत चुके हैं। अब बारी आती है असेंबलिंग की। अभी असेंबलिंग तो आपको पता ही है भाई कैसे है, इसकी पोजीशन देख लेना आप और जो स्क्रू वगैरह हैं उसके होल देख के इसमें स्क्रू ड्राइवर की मदद से आपको जो स्क्रू है वो लगा देने हैं। फाइनली इसको मैंने कनेक्ट किया और दोस्तों इंस्टेंटली आई कैन सी कि इसमें जो स्टीम प्रोडक्शन है, जो स्टीम का प्रेशर है वो काफ़ी अच्छी तरह से जो है वो इम्प्रूव हो चुका है। मतलब जो भी हमने इसकी क्लीनिंग की, जो सर्विसिंग की, वो 100% सक्सेसफुल रहा है। तो दोस्तों कुछ इस तरह हमने जो स्टीम वेपोराइजर है इसको सर्विस कर लिया है और आई होप ये जो स्टीम का फ्लो है इसको आप देख पा रहे होंगे। तो पता नहीं कैमरे पे कैसा दिखता है बट काफ़ी अच्छा जो फ्लो है ये इम्प्रूव हो गया है। और एक खास बात मुझे लगी कि इसका जो पावर कंजम्पशन था दोस्तों, जो शायद वो गंदगी की वजह से ज़्यादा था पहले, वो भी कम हो गया है। तो अभी ये जो चीज़ है ये 200 वाट के अंदर कंज्यूम कर रही है। आई होप आपको वीडियो पसंद आया होगा दोस्तों। और इस तरह के जो है ढेर सारे वीडियोस मेरे चैनल पे आते रहते हैं, तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। टेक केयर एंड हैव अ नाइस डे।